दोस्तों बात आज हो रही है कि इंजन मिस फायर कर रहा है, मतलब क्या कर रहा है। तो कई बार आपने मैकेनिक्स को या जो लोग बहुत ही ज़्यादा कार एंथुजियास्ट हैं उनको बोलते हुए ये सुना होगा कि भाई यार गाड़ी मिस मार रही है, गाड़ी मिस मार रही है। अरे मिस मार रही है मतलब क्या मार रही है? पेट्रोल को मिस कर रही है कि अपने ओनर को मिस कर रही है? तो समझ में नहीं आता है कि भैया मिस मार रही है मतलब क्या कर रही है। तो मिस मार रही है इसका मतलब है कि मिस फायर कर रही है। तो मिस फायर एक्चुअली होता क्या है और इसके अर्ली साइंस क्या है? कौन सी चीज़ें आपके गाड़ी के अंदर ऐसी हो रही हैं जिसके थ्रू आप ये पता लगा सकते हैं कि गाड़ी जो है वो मिस फायर कर रही है, और इसके कौन से कॉजेस हो सकते हैं और इनको कैसे आप ढूंढ सकते हैं, और कौन सी जगहों पर ये प्रॉब्लम दे सकता है जिसकी वजह से मिस फायरिंग की समस्या आ सकती है, और अगर इसको आप बिना रिपेयर करे रखें तो आगे चलकर इसमें क्या प्रॉब्लम हो सकती है। सबसे पहली बात तो हम ये जान लेते हैं कि गाड़ी मिस फायर क्यों करती है। तो मिस फायर गाड़ी इसलिए करती है क्योंकि आपकी गाड़ी के अंदर जो एयर और फ्यूल का मिक्सचर जा रहा है वो ठीक तरीके से बर्न नहीं हो रहा है। अब ये बर्न क्यों नहीं हो रहा है ठीक तरीके से, इसके पीछे बहुत सारे कारण हो सकते हैं, लेकिन क्योंकि ये ठीक तरीके से बर्न नहीं हो रहा है सिलेंडर्स के अंदर, तो गाड़ी जो है वो उतनी ज़्यादा पावर निकाल नहीं पा रही है, जिसकी वजह से ड्राइविंग एक्सपीरियंस में खराबी आ रही है। ये होता है बेसिकली मिस फायरिंग के अंदर कि आपका एयर और फ्यूल मिक्सचर जो है वो ठीक तरीके से बर्न नहीं हो रहा है। अब इसके अर्ली साइंस क्या है, कौन सी चीज़ें गाड़ी के अंदर होती है जिससे कि आप बता सकते हैं कि गाड़ी में मिस फायरिंग हो रही है। तो इसके अंदर सबसे पहली बात आपको जो फील होगी वो ये होगी कि आपका एक्सेलरेशन बहुत ज़्यादा स्लो जा रहा है, और जैसे ही आप एक्सेलेरेटर पेडल पे पैर रखते हैं उसके बाद गाड़ी जो है वो पिकअप पकड़ने के लिए थोड़ा सा समय ले रही है। साथ ही साथ जब एक्चुअली गाड़ी पिकअप पकड़ रही है वहाँ पर, तब भी थोड़ा सा गाड़ी का फायरिंग जो है वो चेंज हो रहा है। जैसे आपने देखा होगा कि ये पटाखा वाली जो बुलेट होती है एकदम धड़ाम से उसमें से निकलता है, तो वैसे ही हल्के हल्के जो है वो आप वहाँ पर महसूस कर सकते हैं कि गाड़ी जो है वो बीच में ही फायरिंग कम हो रहा है, बीच में ही ज़्यादा हो रहा है। गाड़ी जो है वो पिकअप नहीं ले पा रही है, उतनी ज़्यादा एक्सेलरेट नहीं हो पा रही है। तो ये सबसे पहला साइन होता है मिस फायर का। इसी के साथ साथ अगर गाड़ी एक्सेलरेट होते समय शेक कर रही है, बहुत ज़्यादा जो है वो वाइब्रेशंस आ रहे हैं, तो ये भी मिस फायर होने का ही एक सिम्टम है। इसी के साथ साथ एक आध ब्रीफ मूवमेंट के लिए इंजन जो है वो अपनी पावर भी लूज कर रहा है, ऐसा भी आप फील कर सकते हैं। मान लीजिए आप क्रूज कर रहे हैं एट 60, 65, 70 किलोमीटर पर आवर, तो वहीं पर आपको ऐसा महसूस होगा कि हल्का सा आपने और इसमें अगर एक्सेलरेटर दिया है तो इंजन की पावर ही कम महसूस हो रही है। गाड़ी जो है वो ऐसा लग रहा है कि आगे जाने के लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रही है। तो ये भी एक साइन है कि गाड़ी जो है वो मिस फायर कर रही है। कुछ गाड़ियों के अंदर जो है वो चलते वक्त गाड़ी जो है वो उतनी ज़्यादा वाइब्रेट नहीं करती है, लेकिन जब गाड़ी एकदम आइडलिंग पोजीशन पर होती है, यानी कि गाड़ी न्यूट्रल में है लेकिन गाड़ी का इंजन चल रहा है, तब गाड़ी के अंदर बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन आते हैं। तो ये भी एक अर्ली साइन होता है कि गाड़ी भैया जो है आपकी वो मिस फायर कर रही है। इसी के साथ साथ दो और तरीके हैं जिससे कि आप ये पता कर सकते हैं कि गाड़ी जो है मिस फायर कर रही है। उनमें से एक तरीका है कि आपकी फ्यूल इकोनॉमी जो है वो ड्रास्टिकली कम होती जा रही है। तो थोड़ी बहुत फ्यूल इकोनॉमी हिलती रहती है आपके ड्राइविंग स्टाइल और जिस कंडीशन में आप ड्राइविंग कर रहे हैं उसके हिसाब से, लेकिन अगर उसके अंदर ड्रास्टिकली ही कमी आ रही है तो आप ये बता सकते हैं कि भाई कुछ तो गड़बड़ इंजन के अंदर है। दूसरी बात यह है कि आपको आपके गाड़ी के एमिशंस चेक करने हैं। जो गाड़ी मिस फायर कर रही है उस गाड़ी के अंदर से ब्लैक स्मोक बहुत ज़्यादा मात्रा में आएगा, क्योंकि फ्यूल ठीक तरीके से बर्न नहीं हो रहा है, जिसकी वजह से उसका धुआं ज़्यादा निकल रहा है। और ये आपको एग्जॉस्ट पाइप से दिखाई देगा कि भाई ये गाड़ी जो है वो बहुत ज़्यादा ब्लैक स्मोक मार रही है, इसका मतलब ये मिस फायर कर रही है। तो अब आते हैं इनके कॉजेस की तरफ कि कौन से इसके पॉसिबल कॉजेस हो सकते हैं। तो इनका मेन कॉज जो है वो है स्पार्क प्लग का ठीक तरीके से काम न करना। अब लकीली आज के ज़माने में जो गाड़ियाँ आ रही हैं इनके स्पार्क प्लग कई ज़्यादा दिनों तक चलते हैं, क्योंकि ये इलेक्ट्रिक स्पार्क प्लग आप इसको कह सकते हैं, उस टाइप के होते हैं। पहले जो मैकेनिकल स्पार्क प्लग आया करते थे वो उतने ज़्यादा चल नहीं पाते थे, और साथ ही साथ उसके ऊपर बाकी कार्बन और सिरामिक जैसे जो है वो डिपॉजिट्स भी आ जाते थे, जिसकी वजह से स्पार्क प्लग ठीक तरीके से और पूरी क्षमता से स्पार्क पैदा नहीं कर सकता था।
आज के ज़माने में जो इलेक्ट्रिक स्पार्क प्लग आए हैं उनको गाड़ी के ECU के द्वारा कंट्रोल किया जाता है, जिसकी वजह से इसके अंदर खराबी आने की समस्या जो है वो बहुत ज़्यादा घट जाती है। लेकिन फिर भी ऐसा नहीं है कि किसी मॉडर्न कार के स्पार्क प्लग ख़राब नहीं हो सकते हैं। कोई भी चीज़ यहाँ पर जो है वो इमॉर्टल तो नहीं है, कभी ना कभी तो वो ख़राब होगी। तो यहाँ पर अगर वो स्पार्क प्लग ख़राब हो गए हैं तो ये सबसे पहला रूट कॉज बनता है, क्योंकि वहाँ पर अगर स्पार्क ही नहीं होगा सिलेंडर के अंदर ढंग से तो वो फ्यूल ठीक तरीके से बर्न नहीं होगा और वो पिस्टन को नीचे नहीं धकेल पाएगा, जिसकी वजह से मिसफायर होना शुरू हो जाता है। तो दूसरा सबसे बड़ा जो कॉज है इसका वो है चोक्ड फ्यूल इंजेक्टर। तो फ्यूल इंजेक्टर के अंदर अगर फ्यूल आपने गाड़ी के अंदर थोड़े से लो क्वालिटी का भरवाया है या फ्यूल के अंदर कुछ इम्प्योरिटीज़ हैं, थोड़ा बहुत जो है वो कुछ कचरा आ गया है और वो अगर फ्यूल पंप से होते हुए आपके इंजेक्टर तक पहुंच गया है तो ये फ्यूल इंजेक्टर को ब्लॉक कर देता है और ढंग से फिर फ्यूल जो है वो आपके मैनफोल्ड में नहीं जा सकता है, जिसकी वजह से यहाँ पर हवा ज़्यादा हो जाती है और फ्यूल कम पड़ जाता है, जिसकी वजह से भी ठीक तरीके से बर्निंग नहीं हो पाती है और गाड़ी मिस करने लग जाती है। तो फ्यूल इंजेक्टर के अंदर जो है वो भले ही आपके पेट्रोल में मान लीजिए कचरा नहीं है, आपने बिल्कुल प्योर पेट्रोल भरवाया है, लेकिन फिर भी फ्यूल इंजेक्टर जो है वो क्लॉग हो सकता है। कैसे? तो गाड़ी जब चलती है तब इसके अंदर कार्बन एमिशंस थोड़े थोड़े होते रहते हैं, आपके पेट्रोल के अंदर से भी ये चीज़ आ सकती है। तो ये कार्बन डिपॉजिट जो है वो कहीं ना कहीं जाकर के जम जाते हैं आपके फ्यूल इंजेक्टर के अंदर और फिर वो फ्यूल इंजेक्टर को ब्लॉक करना शुरू कर देते हैं और जैसे जैसे ये ब्लॉक होता चला जाएगा वैसे वैसे यहाँ पर फ्यूल की मात्रा कम कम जाती चली जाएगी। हालांकि इसको जो है वो ECU जल्दी से पकड़ लेता है और आपके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के ऊपर जो है वो लाइट आ जाती है, इंजन चेक लाइट, कि भाई गाड़ी में कुछ खराबी है। लेकिन अगर ऐसा नहीं हुआ तो फिर आपको इस तरफ भी थोड़ा सा जो है वो ध्यान देना ज़रूरी है। अगला जो कॉज इसके अंदर हो सकता है वो है वैक्यूम लीक्स। तो आपको पता है कि पिस्टन के अंदर जो है वो हवा और फ्यूल का मिक्सचर जाता है, लेकिन ये पूरी तरीके से सील्ड होता है, एकदम पैक्ड होता है। तो इसकी वजह से जो है वो एक वैक्यूम क्रिएट होता है, जो नीचे गया हुआ आपका पिस्टन है वो वापस ऊपर आता है। तो ये वैक्यूम की वजह से ही आ पाता है। अगर ये वैक्यूम ठीक तरीके से क्रिएट न हुआ तो फिर ये ऊपर पिस्टन आने में तकलीफ होगी। हालांकि क्रैंकशाफ्ट जो है वो उसको घुमा ज़रूर देगा, लेकिन ऊपर आने में थोड़ी सी तकलीफ होगी। तो ये वैक्यूम अगर कहीं से लीक कर रहा है, छोटा सा भी अगर एक माइन्यूट होल भी आपकी पिस्टन में हो जाता है या कहीं पर जहाँ पर स्पार्क प्लग लगे हुए हैं या एग्जॉस्ट पाइप लगी हुई है वहाँ पर कहीं अगर थोड़ी सी ढिलाई भी आ जाती है तो भी यहाँ पर वैक्यूम लूज कर सकता है। और जैसे ही यहाँ पर वैक्यूम लूज होगा वहाँ पर मिस फायरिंग की समस्या बढ़ जाएगी। इसी के साथ साथ यहाँ पर गैस्केट का भी प्रॉब्लम हो सकता है। तो गैस्केट जो है वो बाहर की हवा को पिस्टन के अंदर नहीं आने देते हैं। तो गैस्केट अलग अलग जगहों पर लगते हैं, आपके मैनफोल्ड में भी ये गैस्केट जो है वो लगते हैं जहाँ से वो पिस्टन के साथ जुड़ते हैं। इसी के साथ साथ आपकी पिस्टन की रिंग्स भी होती है, उसका भी अपना एक गैस्केट होता है, ऊपर भी होता है नीचे भी होता है। तो ये गैस्केट्स अगर चले गए हैं, ये वेयर आउट हो गए हैं और वो उतनी हम कहें कि सख्ती के साथ इन सारे कंपोनेंट्स को जमा के नहीं रख पा रहे हैं अपनी जगह पर, ये ढीले हो गए हैं, तो इसके अंदर से एयर जाती रहेगी और जैसे ही ये गैस्केट लीक करने लगेंगे वैसे वैसे यहाँ पर फ्यूल एक तो बाहर आ सकता है या तो हवा अंदर जा सकती है, जिसकी वजह से भी प्रॉब्लम आते हैं। अगले जो 2 रूट कॉजेस हैं वो ये है कि एक तो आपकी जो कैटालिटिक कन्वर्टर है वो ठीक तरीके से अगर काम नहीं कर रहा है, वो क्लॉग्ड है, आपके एग्जॉस्ट सिस्टम के अंदर वो पूरी तरीके से चोक हो गया है, तो भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। और जैसे ही यहाँ पर कैटालिटिक कन्वर्टर जो है वो ब्लॉक हो गया तो ऊपर तक सारी प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। आपका इंजन ओवरहीट करने लगता है, आपकी गाड़ी का जो ECU है ये भी एकदम गड़बड़ा जाता है कि हो क्या रहा है, एग्जॉस्ट गैसेस बाहर नहीं जा पा रही है, इंजन जो है वो रैपिडली गर्म होता चला जा रहा है। तो इसकी वजह से भी मिस फायरिंग की समस्या आ सकती है। और दूसरी बात है कि अगर आपका O2 सेंसर यानी कि ऑक्सीजन सेंसर ठीक तरीके से काम नहीं कर रहा है तो भी ये समस्या यहाँ पर आ सकती है। अब बात यह है मिस फायर के मामले में कि मिस फायर जो है वो इंटरमिटेंट टाइमिंग पे होता है, यानी कि कंटिन्यूसली ये मिस फायर कर रही है गाड़ी,
ऐसा आपको महसूस नहीं होगा। एक दो बार गाड़ी मिस फायर करेगी, आपको ऐसा लगेगा कि एक्सेलरेशन ठीक नहीं हो रहा है, लेकिन अगले ही पल गाड़ी ठीक से चलने लगेगी। तो आपको ऐसा लग रहा होगा कि हाँ, हो सकता है थोड़ा सा आपके जो एग्जॉस्ट पाइप है इसमें कार्बन आ गया होगा, वो पास हो गया, अब गाड़ी ठीक से चल रही है। लेकिन एक दो बार भी अगर गाड़ी आपकी मिस फायर कर रही है, और ये जो सारे मैंने आपको सिम्टम्स बताए हैं, ये सिम्टम अगर आपकी गाड़ी में आ रहे हैं तो इनको इग्नोर कतई मत कीजिएगा। भले ही गाड़ी एक बार ही आपकी मिस फायर करी है, लेकिन फिर भी उसको ठीक ज़रूर करा लीजिएगा, उसका रूट कॉज ढूंढ लीजिएगा और उसको ठीक करा लीजिए। क्यों? क्योंकि ये मिस फायर जो है वो एक दो बार होते हैं, लेकिन लॉन्ग रन में आप अगर इसको अनरिजॉल्व रखते हैं तो ये ज़्यादा से ज़्यादा डैमेज आपके इंजन को कर सकता है। और फिर अगर बाकी के कंपोनेंट जो है वो भी ज़्यादा वेर एंड टेयर हो गया, उनका वो वेर आउट हो गए, तो फिर ज़्यादा खर्चे में आप पड़ सकते हैं। फिर बहुत बड़ा खर्चा इसमें हो सकता है, रिपेयरेशन में काफ़ी टाइम लग सकता है, बहुत सारे पार्ट्स बदलने पड़ सकते हैं। तो बेहतर यही होगा कि एक दो बार अगर मिसिंग आ रही है, इमीडिएटली आप आपके सर्विस सेंटर में जाइए और उसको ठीक करवाइए। तो बस दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, आपको पता चल चुका होगा कि आखिर मिस फायर गाड़ी में क्यों होता है, क्या होता है, और गाड़ी मिसिंग मार रही है मतलब आखिर क्या हो रहा है। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और आपके ऐसे ही कोई सवाल हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में लिख करके ज़रूर भेजिए। साथ ही साथ किसी और विषय पर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।